वालेकुम बॉयज़ एंड गर्ल्स, क्या हाल है, कैसे हैं। तो वेलकम टू अनदर व्लॉग। और आज का जो है हमारा सीन है बीसा वाटरफॉल। हम और हमारे सारे बॉयज़ वगैरह हम सब जा रहे हैं बीसा वाटरफॉल। और इंशाल्लाह आप भी साथ साथ जुड़े रहें, आपको भी दिखाते हैं और काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो लेट्स एंजॉय और उम्मीद करता हूँ कि आप भी हमारे साथ साथ एंजॉय करेंगे। तो बॉयज़ एंड गर्ल्स अभी बज चुके हैं सुबह के 7:15 और हमारा सीन ये था कि हमने प्लान ये किया था कि हम लोग सुबह जल्द से जल्द निकलेंगे घर से, क्योंकि इस टाइम पे ये होता है कि रश वगैरह इतनी नहीं होती, तो बंदा आराम सुकून से एंजॉय करते हुए जा सकता है। सो अभी फ़िलहाल हम लोग हैं जी इस लथरार रोड। अभी ये सीन है कि अभी हम लथरार रोड पे रुके हैं। ये कोयटा होटल है, यहाँ पे भी नाश्ता वगैरह करेंगे और इंशाल्लाह फिर उसके बाद हम अपनी आगे की जर्नी कंटिन्यू करेंगे। तो हमारे छोटे भाई मानो, इसका बड़ा भाई शाहजैन, वो सामने हमारे अकबर भाई इजी पैसा वाला ढूंढते हुए, और हमारा दूसरा सिपाही गुम हो गया, वो हमें नज़र नहीं आ रहा। तो नाश्ता वगैरह करते हैं और उसके बाद फिर अपनी आगे की जर्नी कंटिन्यू करेंगे। अभी हम लोग ऊपर जा रहे हैं जो मेन व्यू पॉइंट है। ओके, ये जा रहा है पानी, ये बंदे ओ गिर गए, शानी भाई गिर गए। शानी भाई व्हाट इज दिस? मोबाइल मेरे पास है। की होया? गिर गए। Everything you want is a dream away. We are legends, oh, every day. What she told them. Turn your magic on. To me she'd say, everything you want is a dream away. Under this pressure, under this weight, we are diamonds. I feel my heart beating. अच्छा, तो बॉयज़ सीन ये है कि अभी हम लोग अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच आए हैं। ये आप पीछे देख सकते हो व्यू। तो वो अभी कज़न वगैरह मेरे नहा रहे हैं इधर। तो अभी हम लोग इधर आ गए हैं। मेन जो आबशार है बीसा वाटरफॉल की, वो वहाँ ऊपर है। तकरीबन यहाँ से तकरीबन कोई 10 से 15 मिनट और की हाइक है। अभी हम आए, एक पॉइंट नीचे था, वहाँ पे हमने कुछ टाइम स्पेंड किया है। वीडियो में मैं साथ ही साथ उसके क्लिप्स भी अटैच करता जाऊँगा। तो अभी के लिए फ़िलहाल आप ये व्यू देखें और इसके कुछ शॉर्ट्स देखें। I feel my heart beating, 'cause you make me feel like I'm alive again. हाँ, तो बॉयज़
हम पहुंच आए हैं अपनी फाइनल डेस्टिनेशन पे, जो मेन बिसा वाटरफॉल की अबशार है उस पे पहुंच आए हैं। और बस अभी आपको इसका व्यू चेक करवाता हूँ। एक दफ़ा आप भी देखेंगे तो आप भी कहेंगे सुभान अल्लाह। चेक करेंगे। ये जी आज हम आए, ये पानी वाली सरकार मिली है हमें, ये इनका चेला है और ये दोनों जो है दम कराने आए हुए हैं इनसे। कहते हैं कि बाबा जी की दुआ में बड़ा दम है, तो फिर देखते हैं। ये जिन निकल गया है एक बंदे का, इसका जिन जो है अभी ठंडा है। ये बाबा जी के ऊपर जिन आ गए सारे, जो इनके अंदर से निकले हैं वो इनके अंदर आ गए। चेला जो है वो क्या कर रहा पता नहीं। ये जी इन्होंने बाबे के ऊपर तशद्दुद करना शुरू कर दिया है। बाबे ने इनका जिन निकाला है तो ये बाबे के ऊपर पागल हुए हैं। बॉयज, हमारा बिसा वाटरफॉल का ट्रिप होता है कंप्लीट और अभी बस हम घर के लिए वापसी कर रहे हैं। बस अभी हम लोगों ने घर की तरफ अपनी रवानगी शुरू कर, तो बस आज का ब्लॉग हम लोग यहाँ ही एंड करेंगे। होप करता हूँ कि आप लोगों को ये ब्लॉग पसंद आया होगा और चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों के लिए इस तरह के और मज़े के ट्रिप्स में प्लान कर सकूँ और इंशाल्लाह इन फ्यूचर और इससे बेहतर ट्रिप्स आप लोगों के लिए मैंने सोचे हुए हैं। सो होप फॉर द बेस्ट और दुआओं अब लाइट ऑन कर दे। आज सुंदरता हम बनी है, कोई किस्मत का कितना